फ्रेंड्स, मैं आपको फिर से ले आया हूँ एक नया पंडाल रेलवे स्टेशन। यहाँ पे आप देख सकते हैं गौतम बुद्ध की मूर्ति है, काफ़ी अच्छी है। उसको टच नहीं करेंगे क्योंकि आप सभी लोग सीसीटीवी कैमरे की निगरानी में हैं। आप सभी लोग सीसीटीवी कैमरे की निगरानी में हैं। माताओं बहनों से एक बार पुनः ये निवेदन है कि आप अपने कीमती आभूषणों को उतारकर फर्श के यहाँ पे जगन्नाथ मंदिर को उतारा गया है। चलिए अब अंदर चलते हैं हम दोस्तों। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा बनाया गया है। झारखंड की कलाकृति को दिखाया गया है। आप देख सकते हैं दोस्तों, काफ़ी अच्छा कलाकृति की गई है। यहाँ पर काफ़ी मेहनत लगा है इसे बनाने में। यहाँ पे आप देख सकते हैं ढेर सारी कलाकृति बनाई गई है। ये देखिए, ये शॉपकीपर है जो अपना सामान सेल कर रहा है। और यहाँ पर आपको दिखेगा श्री जगन्नाथ प्रभु जो कि मंदिर में विराजमान है। यहाँ पे बजरंग बली भी आपको देखने को मिलेंगे। इधर आना खाली। मोर देख यहाँ पर मोर देख सकते हो आप दोस्तों। काफ़ी मेहनत लगा, पंडाल काफ़ी अच्छा अभी कुछ ख़त्म नहीं हुआ अभी। ये सैंड आर्ट देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा बनाया गया है सैंड आर्ट। और यहाँ पे ध्यान से देखिए, कुछ लिखा भी गया है, डोंट प्ले ब्लू किलर। यहाँ पे ये बताना चाहते हैं कि जो ब्लू गेम चला है, जिसके चलते बहुत सारे मौतें हो रही है, उसको खेलने के लिए मना किया गया। और यहाँ पे मातेश्वरी का दृश्य दिखाया गया बाय द हेल्प ऑफ सैंड। काफ़ी लाजवाब है, देख सकते हैं आप लोग। पंडाल काफी अच्छा सैंड आर्ट है ये। यहाँ देख सकते हैं आप लोग, डोंट प्ले ब्लू वेल। So guys,
ब्लू गेम। चलिए अब अंदर चलते हैं। मातेश्वरी अंदर विराजमान है। सेल्फी बंद कर दिए हैं, सेल्फी लेने एक नंबर चल रहा है। फिर आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा कलाकृति की गई है। नरसिम्हा प्रभु यहाँ पे आपको ये आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी कलाकृति है यहाँ पर जो फोम से बनाई गई है। काफ़ी मेहनत लगी है। यहाँ पे जगन्नाथ प्रभु अपने भाई बलराम और अपने बहन के साथ विराजमान है। माँ सुभद्रा यहाँ पे और ये रहे हमारे श्री कृष्ण। देख सकते हैं आप अश्विनी घोड़ा। उधर भी लेता हुआ अब हम पंडाल में इंटर कर रहे हैं दोस्तों। मातेश्वरी काफ़ी अच्छे मुद्रा में विराजमान है। ये देख सकते हैं काफ़ी अच्छी कलाकृति है जो इस बार रेलवे स्टेशन की ओर से बनाया गया है। रांची रेलवे स्टेशन। आगे दूसरे भी बहुत या फिर मातेश्वरी घुस जाइए, आपको सारा फोटो मिला एक भी फोटो बाकी नहीं रहेगा। किसमें मिल जाएगा ये आप देख सकते हैं कि कोणार्क सूर्य मंदिर का 2 कॉपी यहाँ पे बनाया गया है। ये सूर्य मंदिर ही है। सूर्य मंदिर रांची में काफ़ी मेहनत की गई है। देख सकते हैं सब देवता सब देवी अपने दिशा में विराजमान है। यहाँ पर देखिए कोणार्क मंदिर का कौन सही आया भैया चक्र। ये आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा नज़ारा है। इट्स लुकिंग ब्यूटीफुल गाइज। ये सबसे मेरे ही चैनल पे आपको मिल सकता है। सो सब्सक्राइब माय चैनल, लाइक माय चैनल एंड प्लीज़ शेयर। क्योंकि मैं यूट्यूब में न्यू हूँ तो आप लोगों का सपोर्ट चाहिए। ये देखिए सूर्य मंदिर कोणार्क। प्रभु विराजमान है। एग्जिट गेट मोबाइल होने से थोड़ा टाइम सेकंड और यहाँ पे हमारे इंडियन आर्मी पुलिस भैया 3 1 बनाता है पूजा करने 3